वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। डिस्कस जो हमने करना है वो है पर्ट्यूसिस। तो पर्ट्यूसिस बेसिकली क्या होता है, ये हमारे पास एक ऐसी खांसी होती है जिसमें जो है स्मेल भी आ रही होती है। ठीक है, नॉर्मली जब लोगों को खांसी होती है तो उसमें स्मेल नहीं होती, वो तब होती है जब ये जाहिर सी बात है अगर जो है ज़्यादा प्रोलॉन्ग्ड हो जाए, उसका सही ट्रीटमेंट ना हो, उसमें जो है जिस तरह कहते हैं बलगम वगैरह, ठीक है, वो होता है। तो उसके रिज़ल्ट में जो है फिर स्मेल भी आने लगती है, उस पर्सन को खुद को भी आती है और साथ बैठे बंदे को भी, और फिर काफ़ी उसको जाहिर सी बात है मुश्किल होती है लोगों में उठने बैठने में, और हिचकिचाहट फील होती है, और बार बार जब खांसी आ रही होती है तो ऐसा पर्सन जो है पब्लिक प्लेसेस पर जो कंफर्टेबल बिल्कुल भी नहीं होता, उसको जो है एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, ताकि ज़ाहिर सी बात है अब अगर कफ़ इस हद तक सीवियर हो चुकी है कि उसको जो है हमारे पास उसे स्मेल भी आने लगी है पर्सन से, उस मतलब स्मेल कहाँ से, स्मेल उसके माउथ से जब वो बात कर रहा है, जब वो खांस रहा है तो वो आ रही होती है, और साथ जो है बलगम बार बार आ रहा होता है जिसकी वजह से बहुत ही हिचकिचाहट हो रही होती है। तो ज़ाहिर सी बात है अगर कंडीशन इस हद तक सीवियर हो चुकी हुई है तो उसको ट्रीट करने में टाइम लगेगा। उसके जो है ट्रीटमेंट, वैसे ही खांसी का इलाज जो है, मतलब अगर लेट्स सपोज नॉर्मली क्या होता है, फीवर फ्लू और खांसी एक साथ ही हो रही होती है ना, तो हमारे पास फीवर चला जाता है, फिर जो है फ्लू चला जाता है, लेकिन जब खांसी होती है ना वो सबसे आखिर में जाती है, क्योंकि ये प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन की होती है। तो अब जब वो तो एक फिर भी ज़रा नॉर्मल सी होती है, तो पर्ट्यूसिस के केस में तो ये और ज़्यादा प्रोलॉन्ग्ड होती है और ज़्यादा टाइम टेकिंग होती है। तो इसमें सबसे पहला जो है यही करना होता है कि एटलीस्ट स्मेल आने वाली चीज़ तो हट जाए, और बाकी जो फिर कफ होती है वो आहिस्ता आहिस्ता हटती रहती है, लेकिन एटलीस्ट स्मेल को जो है जल्द से जल्द ख़त्म करना होता है, ताकि जो है इतनी जो इरिटेशन लोगों में बैठने में और ये वगैरह वो इतनी ना हो। और जिसके मुकाबले में एक और होती है जिसको कहते हैं खुश्क खांसी, वो जो है उससे मतलब एटलीस्ट उसको लोगों से हिचकिचाहट इतनी नहीं होती, पर्सनल डिस्टर्बेंस की हद तक तो वो भी डिस्टर्बेंस कॉज कर रही होती है, लेकिन वो इतनी सिवियर नहीं ना होती कि वो जो है पर्ट्यूसिस वगैरह के लेवल तक जाए। तो जो है उसमें हमारे पास बहुत सारी रीज़न्स आ सकती हैं जो यहाँ तक जो है इस कंडीशन को लाने में रोल प्ले करती हैं कि जो है पर्ट्यूसिस हो जाए। इसमें जो हमारे पास बेसिकली जो हमारे पास कॉजेटिव फैक्टर हैं, इसमें ये हमारे पास इसमें आ जाता है बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस। ठीक है, इसका नाम भी पर्ट्यूसिस ही है ना, तो पर्ट्यूसिस में जो इसका कॉजेटिव फैक्टर है वो पर्ट्यूसिस ही है। तो एक हमारे पास बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस है, और जो दूसरा है ना वो है बार्बिटूला पैरा पर्ट्यूसिस। एक बार्बिटूला पर्ट्यूसिस और दूसरा बार्बिटूला पैरा पर्ट्यूसिस। तो ये दो जो बेसिक है ना वो इसके जो है कॉजेटिव फैक्टर हैं, ये जो है हमारे पास पर्ट्यूसिस कॉज करते हैं ये चीज़ें। तो उसके अलावा जो है और बहुत ये तो बेसिक रीजंस है ना, इसके अलावा और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो इसकी वजह बन सकती हैं। इसके अलावा जो मेजर बात इधर मैं आपको बताने वाली है इसमें वो ये है हमारे पास बेसिकली कि इसमें ना क्या होता है कि एक जो है मतलब जिस तरह लोगों ने इसके बारे में इंफॉर्मेशन वगैरह इकट्ठी की हुई होती हैं, तो उसके मुताबिक जो है हमारे पास जो सन 2000 था ना, अब तो 2023 चल रहा है, जो 2000 था उसमें जो है 2.96 लाख यानी कि ऑलमोस्ट 3 लाख लोगों की ना जो डेथ थी वो पर्ट्यूसिस की वजह से हुई थी। पहले मैंने आपको इसकी सवेरिटी के बारे में वैसे डिटेल से बताया तो है, लेकिन फिर भी जो है आपको इतना अंदाज़ा नहीं होगा कि इवन ये डेथ भी कॉज कर सकती है, और इतनी ज़्यादा, मतलब एक साल में 3 लाख लोग सिर्फ और सिर्फ खांसी की वजह से मर रहे हैं। तो बात तो जाहिर सी बात है हैरत की है, बट इट्स ट्रू, ये हुआ था। और एक्चुअली उसके बाद इस पर ज़्यादा गौर फिक्र किया गया ताकि इसको जो है जल्द से जल्द जैसे ही मतलब फील हो तो इसको पर्ट्यूसिस को ट्रीट किया जाए। इस पर ज़्यादा स्टडीज़ हुई तो फिर इसको जो है इसको कम किया गया। अब अगर आप रेशो देखें
मतलब आज तब 2000 से 23 साल बाद अब की जो रेशियो है तो वो इसके मुकाबले में काफ़ी आपको कम नज़र आएगी। तो बेसिकली आज का मेरा मकसद था आपको परट्यूसिस के बारे में बेसिक नॉलेज देना, ताकि आप इसके बारे में जान सकें और पता हो कि किस हद तक जा सकते हैं, ताकि आप इसका ख़्याल रखें। तो थैंक यू सो मच, आपने वीडियो पूरी देखी।